especially our own children. If we are good listeners, then we will learn from our own children how to become better parents. And we have a social duty. When we get married, we think we are choosing our spouse, we are deciding our lives. No. We are, believe it or not, part of a much larger pattern. We are part of a pattern that is going to provide the state with its citizens. What kind of citizens are we bringing up? And authors have a very important stake because they are the cultural guides. They are the people who tell society in which direction we are moving and in which direction we need to move. So, with no further ado, I would like to introduce you once more to the marvelous personage who, in spite of her ill health, has made time to come to us. And I would like to welcome Mrs. Kajal Oza Vaidya to the podium. Thank you. Very good morning to all of you. Please bear with my little ill health. How wonderfully she introduced writers. We are like honeybees and we do this and we do that and we take from other people's experience and everything. But as writers and as parents, we are two different people. When it actually comes to treating your child, educating your child, raising your child, dealing with your child, it becomes so difficult for even us. All our experiences, all our knowledge, all our sensibilities, all our maturities, somehow it doesn't actually come to help you when you are dealing with your own child. And I think that happens to all of us. It's not just me or it's not just you or it's not just some XYZ person we are talking about. It's very, very important for all of us to first understand that on Sunday morning, after a hectic schedule of a complete week that we have spent 9 to 9, we are all here for what? What does a set of parents want? What do they want? Why are you here? You are here for betterment of your child, for a better relationship, for better growth of your child, for better mental frame of your child, for a healthy mind of your child, a better person that you are looking at, a better citizen that you really want to bring into. And I think all parents, I don't think a single person in this world, once a person becomes a parent, want to ever even once think anything against the child or child's future. हम सब चाहते हैं कि हमारा बच्चा कहीं पहुंचे, कुछ बने, एक अच्छा इंसान बने, कुछ अच्छा काम करे, जिंदगी में ऐसी जगह पहुंचे जहां उसे कोई तकलीफ ना हो. We all want to shelter, give a better future, better life, secured life to our children. And then what goes wrong? When your child becomes somewhere at teenage, the child turns back to you and says, you have not done enough for me. And this is for everybody. This is for me, or this is for you, or this is for anybody that we are talking about. Which language will you prefer? Should I talk in English or Hindi or Gujarati? Hindi. Hindi. Sure. तो हम जहाँ पहुँचते हैं, 14-15 साल का बच्चा मुड़कर बता देता है कि आपने क्या किया? अब सब माँ बाप करते, आपने ऐसा क्या खास कर लिया हमारे लिए, ऐसा क्या आपने हमारे लिए उखाड़ लिया इस दुनिया में, पैदा किया है तो बड़ा तो आपको करना ही है. और तब बहुत बुरा लगता है, लगता है कि हमने रात भर जाग कर या ये करके या वो करके, या क्या क्या कम पड़ गया हमारे बच्चे को. रजनीश हैज सेड अ वंडरफुल थिंग, आई ऑलवेज टोल्ड माई फादर दैट ही वॉज रॉन्ग. And when I realized my father was right, I had my son to tell me the same. Unhone kaha ki I am on the better side of 40. And she has realized that you can change yourself. I am on a little higher side of a better side. And I have realized one thing, that you can't change anything in life, not even yourself.
have to learn is to accept. एक बार आप बदलने की कोशिश करके देख लें, फिर आपको लगता है कि दूसरे नहीं बदलेंगे, खुद को बदलेंगे. फिर वहां आकर भी आपको समझ में आता है कि कुछ नहीं बदलेगा. अब स्वीकार करना सीख लें. और मुझे लगता है वो सबसे बेहतर जगह है जिंदगी की, जहां आप उस सारी चीजों को स्वीकार करते हुए चलते हैं कि ये जो हो रहा है, जैसे हो रहा है, जिस तरह से हो रहा है, बस उसके साथ एक फ्लो में, सिम्फनी में, सिनर्जी में बहते जाए. संघर्ष न करें किसी से. और उस एज तक पहुंचते पहुंचते हम इतना संघर्ष करते हैं, खुद से, स्पाउस से, बच्चों से, दुनिया से, व्यवसाय से, कि एक बार ऐसा लगता है कि अब थक चुके. एक्चुअली जब आपकी जिंदगी उस जगह पहुंचती है जहां आपके पास पैसा है, स्टेबिलिटी है, सिक्योरिटी है, बच्चे बड़े हो गए, तब जाके आपको लगता है कि आप अपने स्पाउस के साथ बहुत अच्छी जिंदगी बिता सकेंगे. लेकिन उसी वक्त वो सारी कड़वाहट, वो सारी पीड़ाएं, वो सारे सवाल, वो सारी कंप्लेंट्स जो आपने अब तक शायद नहीं की, या की तो बहुत माइल्ड आवाज में की, या माइल्ड आवाज में नहीं की और झगड़ा किया, वो सब कुछ लौट कर वापस आ जाता है. और वही उम्र है आपके बच्चे की, टीनेज की, कि जब उसको लगता है कि मेरे पेरेंट्स झगड़ते रहते हैं. हर घर में दो लोग साथ रहना शुरू करते हैं, या तो प्यार करके या माता पिता मिलाते हैं. लग्न संस्था हमारी संस्कृति का बहुत बड़ा हिस्सा है. लिव इन इज कमिंग वेरी स्लोली, वेरी फर्मली पियर्सिंग इन आवर सोसाइटी. बट एट द सेम टाइम शादी के लिए आज भी हम सब वकालत करते हैं. हम सभी को लगता है कि शादी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है दुनिया में. जो लोगों की शादी फेल हो जाती है, या जिनको लगता है कि हमारी शादी फेल हो चुकी है, वो लोग भी कभी अपनी फेल हुई शादी के बारे में बात नहीं करते मोस्टली, क्योंकि सबको लगता है कि अगर शादी फेल है तो जिंदगी फेल है. हम आज भी हमारी शादी के सक्सेस को हमारी व्यक्तिगत सफलता के साथ जोड़ते हैं. ये हमारी संस्कृति है, ये हमारी सभ्यता है, ये हमारा अपब्रिंगिंग है. बहुत कम लोग ऐसे हैं जो राइज करके ये बताएं कि नहीं यार, वी आर गुड पीपल, टू गुड पीपल टुगेदर, बट वी कुडंट लिव टुगेदर. और अगर आप ये बात को स्वीकार कर लेते हैं, अगर आप इस बात को एडमिट कर लेते हैं कि दो अच्छे लोग, इंडिपेंडेंटली दो अच्छे लोग एक साथ नहीं जी सकते, कभी कभी ऐसा हो जाता है, कभी कभी दो भाई बहन एक घर में बड़े होते हैं फिर भी दो अलग लोग होते हैं. तो दो लोग जो अलग घरों में पैदा हुए हैं, अलग अपब्रिंगिंग से आए हैं, कंप्लीटली अलग मेंटल फ्रेम, मेंटल मेकअप के साथ हम तक पहुंचे हैं या एक दूसरे तक पहुंचे हैं, वो कैसे एक से होंगे, वो कैसे एक सा सोचेंगे, वो कैसे एक सा खाएंगे, वो कैसे एक सा जीना सीख पाएंगे, वो पॉसिबल ही नहीं है. जो बात उसको हम एक आदर्श शादी बनाकर पेश करते हैं, हमें लगता है कि दो लोग जो एक सर जैसा सोचते हैं, एक जैसा खाते हैं, एक जैसा जीते हैं, दोनों के शौक एक है, दोनों की हॉबीज एक है, दोनों की जिंदगी जीने की स्टाइल एक है, दोनों की अच्छाई बुराई एक है, दोनों के दोस्त एक है, सब अगर एक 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 सा है, तब दो लोग खुश हैं या सुखी हैं. जो कितना गलत ख्याल है हमारे दिलों में, कंप्लीटली अलग थॉट्स, कंप्लीटली अलग बिहेवियर, कंप्लीटली अलग हॉबीज, कंप्लीटली अलग फूड टेस्ट के साथ क्या दो लोग एक दूसरे से प्यार नहीं कर सकते? क्या आप अपने दोस्त जो नॉनवेज खाते हैं उससे एक वेजिटेरियन दोस्त प्यार नहीं करता? क्या ऐसे दोस्त जो शराब पीते हैं और आप नहीं पीते, तो क्या आप उससे प्यार नहीं करते? क्या आप उसके साथ कंपनी शेयर नहीं कर सकते? एक दोस्त जो क्लासिकल म्यूजिक एंजॉय करता है, दूसरा दोस्त जो बैंड में कहीं गिटार बजाता है या ड्रम्स बजाता है, क्या ऐसे दो लोग दोस्त नहीं है? पर हमें लगता है कि स्पेशली जब स्पाउसेस की बात हो या जब वाइफ एंड हस्बैंड की बात हो, तो दो लोग एक जैसे होने चाहिए. अलग कैसे हो सकते हैं? अलग कैसे सोच सकते हो? अलग कैसे कह सकते हो? हमारे यहां ओपिनियन वॉइस करने की आजादी नहीं है किसी को. हम बहुत ज्यादा दंभ, हिपोक्रेसी की दुनिया में जिंदा है. जो लोग शराब पीते हैं वो अपने घरों में कहीं छुपकर नहीं बताते,
जो झगड़ा करते हैं वो भी खुलकर झगड़ा नहीं करते। मुझे हमेशा से ये लगा है कि माँ बाप बनने के बाद अगर दो लोगों को झगड़ा करना है तो डाइनिंग टेबल पर सबके बीच में पूरे दिल से झगड़ लेना चाहिए और उसके बाद में बच्चे को बताना चाहिए कि देखो ऐसा होता है, चलो साथ में खाना खाते हैं। लेट देम लर्न दैट योर पेरेंट्स कैन हैव डिफरेंट व्यू पॉइंट्स बट दे डोंट हेट ईच अदर। योर पेरेंट्स आर टू इंडिविजुअल्स, टू इंडिविजुअल पीपल थिंकिंग एन इंडिपेंडेंट थिंग्स, हैविंग एन इंडिपेंडेंट थॉट प्रोसेस, इंडिपेंडेंट मेंटल मेकअप, एंड दे रिस्पेक्ट ईच अदर फॉर देयर इंडिविजुअलिटीज। हम हमारे बच्चे को यह नहीं सिखाते, हम ये सिखाते हैं कि हमारे बीच में कोई झगड़ा नहीं, हमारे बीच में कोई प्रॉब्लम ही नहीं। खुश माँ बाप की व्याख्या क्या करते हैं हम, या एक अच्छे फैमिली की डेफिनेशन क्या बनाते हैं, क्या सोचते हैं हम कि एक अच्छा फैमिली, एक अच्छा खुशहाल परिवार क्या है? क्या अच्छा खुशहाल परिवार यह है जिसमें सबके दिलों में अंदर अंदर गुबार हो और सब लोग एक दूसरे को कुछ ना कुछ कहना चाहते लेकिन एक दूसरे से कभी बात नहीं करते, उनकी पीठ पीछे बात करते? और एक एक कल ही एशिया ने बहुत अच्छी कविता पढ़ी कि इंसान कुकर नहीं है। मुझे बहुत अच्छी लगी वो कविता इसलिए कि हम सब अपने आप को धीरे धीरे कुकर बनाने लगे। जब बहुत प्रेशर बढ़ जाता है तो कहीं ना कहीं वो रिलीज हो जाता है, पर वो कहां रिलीज होता है ये हमारे कंट्रोल में नहीं रहता उसके बाद, क्योंकि हम इतना प्रेशर बिल्ड करते हैं, इतना प्रेशर बिल्ड करते हैं कि एट द एंड ऑफ द डे वो प्रेशर कहां रिलीज होता है ये हमारे कंट्रोल से निकल जाता है। या तो चूज करें कि हम अपने दोस्त के पास, काउंसिलर के पास, अपने बच्चे के टीचर के पास, आप सिलेक्ट कीजिए, किसी गुरु के पास, कहीं ऐसी जगह पर जहां आपको अच्छा लगे और आपको लगे कि यहां से बात बाहर नहीं जाएगी, वहीं बात करें। यह भी एक तरीका है अपना प्रेशर रिलीज करने का। या फिर यहीं इसी वक्त जहां आपको लगे कि बात गलत है, आप अग्री नहीं कर रहे, बड़े प्यार से, बड़े बड़े सम्मान से विरोध करें। आप कहें कि ये मुझे ठीक नहीं लग रहा है, उस पर खुलकर बात करें। जो माता पिता एक दूसरे का विरोध नहीं कर सकते या विरोध नहीं करते हैं, वो अपने अंदर कहीं किसी जगह एक ऐसा रिबेल पाल रहे हैं जो किसी एक दिन कुकर बनकर फटेगा। 40 साल 50 साल तक आप कुछ नहीं कहते, आप हर बात में हां कहते हैं, आप हर बात में अग्री करने की बड़ी हिपोक्रेट कोशिश करते हैं, आप ये करते हैं कि हम खुश रहें, बच्चे को दिखाएं कि हम खुश हैं। और जब बच्चा टीनेज में आ जाता है, जब आप 40-50 साल के हो जाते हैं, तब आपको लगता है कि मैंने बहुत सहा है, अब मैं नहीं सहूंगा, अब मैं नहीं सहूंगा। वो कुकर है, वो इंसान नहीं है। मुझे हमेशा से लगा है कि जो आप सोचते हैं वो कहने का करेज रखें, लेकिन कहने का तरीका चूज करें, कहने का वक्त चूज करें। मेरे घर में मैंने एक बहुत अच्छा सिस्टम बनाया है मेरे बेटे के साथ। मेरा बेटा 18 साल का है, टिपिकल टीनेज में है, बाल बढ़ाता है और उसके दोस्त हैं जिनको देख के मुझे कभी कभी लगता है कि ये किस तरह के कपड़े पहनते हैं। कभी भी आता है, कभी भी जाता है, उसने एक बैंड बना रखा है जिसमें वो गिटार बजाता है, और जिस तरह का संगीत सुनता है, मुझे लगता है मैं ये संगीत से अपने आप को कभी रिलेट ही नहीं कर पाती। लेकिन उन सब के बावजूद हमारे घर में हमने एक सिस्टम बनाया है कि हम किसी भी हाल में ब्रेकफास्ट साथ में करते हैं अगर मैं शहर में हूं तो। और ब्रेकफास्ट के वक्त वी हैव मेड इट अ पॉइंट दैट आई टेल हिम माय डे, आई आस्क हिज डे, आई आल्सो टेल हिम दैट व्हाट टाइम आर वी गोइंग टू मीट इन अ डे, एंड आई आल्सो टेल हिम दैट यू वर वेरी लेट यस्टरडे और दिस इज व्हाट इज टू बी डन फॉर द डे और दीज आर द वर्क्स आई एक्सपेक्ट टू फिनिश इन अ डे। Or if there is a misbehavior, if I felt bad, if I am hurt, if there is something wrong, I choose to message in the morning to the people I love. I tell my child that yesterday you were very bad on this occasion or what you have done is not right. And the matter ends there. Then next time when there is another misbehavior, I don't bring in that misbehavior again and say that, see, you had done this last time also. Once the account is settled, it has to be closed and sealed. It's with everyone, not just the child.
what we do as parents. जब झगड़ा करते हैं तो 5 साल पहले जब गोवा गए थे तब जो हुआ था उसको आज डिस्कस करना पड़ता है, बस ये खुलकर, इसमें कुछ गलत नहीं है, हम सब वही करते हैं। हम जब भी झगड़ा करते हैं एक्चुअली आज का मुद्दा क्या है उसको तो भूल ही जाते हैं, हमारे मुद्दे इतने पुराने हैं, गड़े मुड़दे हमने कबाट से निकाले हैं, और उस पर डिस्कस करते करते हम जब आज तक पहुंच गए तो हमें रियलाइज होता है कि वक्त, टाइम इज अप, अब जाना है, तो आज का मुद्दा तो बाकी रह गया, उसको फिर नेक्स्ट है। सो इमोशनल कैरी फॉरवर्ड फॉर पेरेंट्स इज नेवर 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 रेकमेंडेड। आपका बच्चा ये सीखे कि आप बहुत खुले दिल के इंसान हैं, ये बहुत जरूरी है। आपका बच्चा ये सीखे कि आप बहुत ऑनेस्ट हैं, ये बहुत जरूरी है। सारी मम्मी, मोस्टली सारी मम्मी, आई विल से सारी नहीं तो भी एक दो को माइनस कर सकते हैं, मैंने अभी तक नहीं देखी है, फिर भी जब बच्चा छोटा होता है अबाउट 4-5, 3-4-5, ऑल वी टीच अवर चाइल्ड इज जल्दी कर। सुबह उसकी आंख खुलते ही पहला सेंटेंस हमारा बच्चा क्या सुनता है, जल्दी कर, बस आ जाएगी, जल्दी कर, जाना है, जल्दी करो, बैग पैक करो, जल्दी करो, दूध पियो, जल्दी करो, नहा लो, जल्दी करो, खाना खाओ, जल्दी करो। और उसके बाद जब हमारा बच्चा 14-15 साल का हो जाता है और खड़ा खड़ा खाता है तो हम कहते हैं बैठ के खाओ यार, ऐसे कैसे खाते हो, हमने क्या सिखाया, जल्दी कर। छोटा सा बच्चा 2-3 साल का, उसके साथ हम कैसे डील, बहुत इंटरेस्टिंग है ये मेरा सिर्फ ऑब्जर्वेशन है और मुझे रियलाइज हुआ है कि कितना इंटरेस्टिंग है। 2-3 साल के बच्चे को जब हम कहते हैं कि खाना खा लो या ये कर लो या वो कर लो या होमवर्क कर लो, तो हम उसे सिखाते हैं चलो चलो आप फर्स्ट हो जाओ। हमने उसको, जिसको अभी तो कॉम्पिटिशन नाम के शब्द से कोई लेना देना ही नहीं है, उसको हमने धकेल दिया उस दुनिया में जहां सिर्फ कॉम्पिटिशन है, रूथलेस, कट थ्रोट, फर्स्ट हो जाओ। वो अकेला ही है, वो फर्स्ट ही होने वाला है, वो जितना आराम से खाए, वो पूरा डोरेमोन देख के या पूरा ये देख के भी अगर उसका खाना खत्म होता है शिनचैन देख के, तो भी वो फर्स्ट ही है। आप उसके साथ खेलते हैं, जानबूझकर हार जाते हैं, उसे रियलाइज कराते हैं कि अरे वाह तुम्हें ही पता है, मुझे तो पता ही नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम हमारे बच्चे को ये सिखाते हैं कि सिर्फ जीतना सत्य है, हम उसे कभी ये नहीं सिखाते कि कभी हार भी जाओ तो बड़े खुले दिल से हारो यार, ऐसा होता है। हम कभी उसे सेकंड आना नहीं सिखाते, हम कभी उसे ये नहीं सिखाते कि सेकंड आने वाले ने भी बहुत मेहनत की है। हम कभी उसे ये नहीं सिखाते कि आप चाहे लास्ट आए, आपने कितनी ईमानदारी से इस हिस्से, इस पूरी एक्टिविटी में हिस्सा लिया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको कप मिलता है या नहीं। और फिर जब वो स्कूल में आता है, जब वो बड़ा हो जाता है, जब वो एक एज पे आता है, तो हम उसे स्कूल में ये सिखाते हैं, एवरीबडी इज इंपॉर्टेंट, बट टिल डेट व्हाट ही हैज लर्नड और शी हैज लर्नड इज ओनली दैट पर्सन इज इंपॉर्टेंट हु विंस। अब वो अंडू करना है जो वो ऑलरेडी सीख के आया है, हम कैसे अंडू करेंगे उस बात को जो हमने ही सिखाई है। हमारे बच्चे के पास 2 सिग्नल है, एक माँ जो कल कहती थी, एक माँ जो आज कह रही है, एक पिता जो कल कुछ कह रहे थे, एक पिता जो आज कुछ कह रहे, एक पिता जो 2-3-4 साल के बच्चे के सामने फोन उठाकर कहते हैं कि मैं तो हैदराबाद में हूं, मैं तो सोमवार को आऊंगा, वही पिता अपने 9-10 साल के बच्चे को कहते हैं झूठ नहीं बोलना चाहिए बेटा। द चाइल्ड इज लाइक अ सीसीटीवी कैमरा, इट्स रिकॉर्डिंग एवरी लिटिल मूव, एवरी लिटिल सेंटेंस, एवरी लिटिल बिहेवियर, एवरी लिटिल रिएक्शन दैट यू आर गिविंग। एक माँ है जो अपने बच्चे से कहती है कि टीवी देखते हुए नहीं खाना चाहिए, चलो टीवी बंद करो, पूरा दिन टीवी देखते हो। फिर माँ की दोस्त आती है, माँ को बात करनी है, और माँ कहती है जाओ बेटा कार्टून देखो। हम क्या दे रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे सिग्नल एक नहीं है, हम
हम कभी ये कहते हैं कि ऐसा करना चाहिए, हम कभी कहते हैं कि वैसा करना चाहिए. बच्चे को पता ही नहीं है, उसे उसे समझ ही नहीं है कि हम उसे क्यों ये सब कह रहे हैं, और जो कहते हैं वो करते तो है नहीं. तो उसके लिए एक और तीसरा सिग्नल अब मिक्स हो गया है, जिसका जिसका कोई लेना देना ही नहीं है पूरी बात के साथ. जब दादी माँ घर में आती है तो माँ का बिहेवियर इतना खूबसूरत है, जब कोई रिलेटिव घर में आता है तो माँ का बिहेवियर इतना डिफरेंट है, और उसी रिलेटिव के जाने के बाद माँ किसी और से या किस पिता से या किसी और से उसी रिलेटिव के बारे में जो कहती है वो बच्चा वहां खेल रहा है, वो सुन रहा है, उसकी समझ में नहीं आता है शायद आधी चीजें, पर उसको इतना जरूर समझ में आता है कि वो माँ और ये माँ अलग है. हम मल्टीपल पर्सनालिटी उसको प्रोजेक्ट करते हैं, और उस मल्टीपल पर्सनालिटी के साथ हम हमारे बच्चे के मन में भी ये कहीं ना कहीं डाल देते हैं कि जो सोचते हो वो कहो मत, जो कहते हो वो सोचो, ऐसा जरूरी नहीं है. और इन सारी चीजों के बीच में अगर कहीं वो बच्चा आपसे कोई सवाल पूछ ले जो सच्चा है, जिसका जवाब देना बहुत मुनासिब है, बहुत ऑनेस्टी चाहिए उस जवाब के लिए, तो हम हमारे बच्चे को कहते तुम बड़े हो जाओ बाद में बताएंगे, अभी तुम्हारी समझ में नहीं आएगा. वो सवाल पूछ रहा है इस बात का ही मतलब ये है कि उसकी समझ में आ रहा है. उसने ये सवाल पूछा है तो वो कितना चर्न होके, कितना फिल्टर होके, कितना सोच कर आप तक पहुंचा है. ये सवाल पूछने से पहले उसने अपने साथ कितनी बात की. और हम जब बच्चे को छोटा मानते हैं या हम जब ये सोचते हैं कि हमारा बच्चा बहुत छोटा है, उसकी कुछ समझ में नहीं आता है, तब मेक श्योर कि आपका बच्चा एक्चुअली आप सोचते हैं उससे 3 साल बड़ा है. अचानक से पता चलेगा कि वो उसकी समझ में ये सब कुछ आता है जो हमने उसे नहीं बताया, या हमने कभी उससे सिखाने की कोशिश ही नहीं की. हम टेबल मैनर्स सिखाते हैं, चप चप करके नहीं खाना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, खाते खाते नहीं बोलना चाहिए, लेकिन हम कभी हमारे बच्चे को ये नहीं सिखाते कि बिल्कुल सच बोलना चाहिए बेटा, चाहे किसी को बुरा लगे, चाहे किसी को अच्छा लगे, और सच इसलिए बोलो कि तुम्हें अच्छा लगेगा, सच इसलिए मत बोलो कि और लोग आपको रिस्पेक्ट करेंगे. हम उसे एक अप्रूवल की सोसाइटी में भेज रहे कॉम्पिटिशन के बाद, ऐसी सोसाइटी जिसमें कोई अप्रूव करे तो आप सही है, आपकी सफलता का सारा आधार दूसरे लोगों पर है, आपके सुख का सारा आधार दूसरों के सर्टिफिकेट पर है. आप मर्सिडीज खरीदते हैं तो उसमें बैठकर आनंद लेना ये अलग बात है, उससे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि पड़ोसी की आंख में वो ईर्ष्या दिखनी चाहिए जो आपने आज तक नहीं देखी. बहुत अच्छा शेर है जावेद साहब का, मेरा और तुम्हारा बस एक ही गम है, मेरा और तुम्हारा बस एक ही गम है, हर घर में एक कमरा कम है. हम सबको लगता है कि अभी और कुछ करना है, और कुछ करना है, और कुछ करना है. अभी तो बहुत एक नया ट्रेंड चला है करियर मदर्स का. आई एम अ करियर मदर माई सेल्फ, आई एम अ वर्किंग मदर माई सेल्फ. अब जब मां बनती हैं तो बच्चे के साथ साथ एक मां का जन्म होता है, और हर नए बच्चे के साथ एक नई मां पैदा होती. वो मां कभी पहले इस दुनिया में आई नहीं है. दूसरे लोगों ने अपने बच्चों को बहुत अच्छे से बड़ा किया या बुरी तरह बड़ा किया, या जो संभाला नहीं संभाला, सहेजा नहीं सहेजा, सभ्यता सिखाई नहीं सिखाई, लेकिन आपके पास एक फ्रेश बच्चा है और एक फ्रेश थॉट ऑफ सेट ऑफ थॉट्स है जो एक माँ के जरिए आपको, एक माँ होते हुए आपको करना है. हर बच्चे के साथ एक नया पिता पैदा होता है जिसके पास एक कंप्लीट नया एक्सपीरियंस है पिता होने का. दूसरों के बच्चे को खिलाना या अपने बच्चे को बड़ा करना, ये दोनों ऐसी चीजें हैं कि पड़ोसी के घर में जाके इडली सांभर खाना और अपने घर में बनाना, आपकी इडली पत्थर जैसी हो जाएगी, ये हो जाएगा वो. दूसरे के घर में खाना तो कितना आसान, आप बड़े बड़े तारीफ करके खा के लौट के आ जाएंगे. उसका बच्चा थोड़ी देर आपके साथ खेलेगा, आप उसको अच्छी अच्छी चीजें, देखो बेटा ऐसा करना चाहिए वैसा करना चाहिए, फिर बात खत्म. आपका बच्चा मुड़कर आपके साथ बात करेगा, वो या तो आपकी बात सुनेगा या तो नहीं सुनेगा. नहीं सुनेगा तो आपको क्या करना है. हर बच्चा अलग. मुझे कोई भी आज तक दो बच्चे एक जैसे नहीं लगे, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम अलग माता पिता है,
हम क्यों दूसरे लोगों के से अपने बच्चों की तुलना करते हैं? बच्चा रिजल्ट लेकर घर आता है तो हमारा सबसे पहला रिएक्शन है ये है, हाईएस्ट कितने है? किसके हैं? उसका रिजल्ट क्या है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी 8 साल की एक बच्ची ने सुसाइड कर लिया, आप सबने जान पढ़ा होगा। क्या प्रेशर दिया होगा उस बच्ची को, क्या क्या जितने 12th के रिजल्ट क्लोज आते जाते हैं या 10th के रिजल्ट क्लोज आते जाते हैं, आप जाइए किसी साइकेट्रिस्ट के पास और नंबर्स पूछिए किसी साइकोलॉजिस्ट काउंसलर के पास, और देखिए कितने माता पिता अपने बच्चों को लेकर आते हैं। बच्चे डिप्रेस हो जाते हैं, टीवी नहीं देखते, खेलने नहीं जाते, खाना कम हो जाता है, वेट लॉस हो जाता है। हम क्या दे रहे हैं? स्ट्रेस इस उम्र में, जिस उम्र में स्ट्रेस शब्द से उनका कोई लेना देना ही नहीं है, फेल हो जाएगा, उससे ज्यादा क्या होगा? 1 साल अगर उसकी जिंदगी का गवा कर वो जिंदगी के बारे में कुछ सीख सकता है तो मुझे लगता है इट्स वर्थ इट। इतना तो करना ही चाहिए। मेरा एक दोस्त है, फोटोग्राफर है, उसकी बेटी पढ़ती नहीं थी तो उसकी वाइफ ने मुझे बहुत कंप्लेन किया कि देखो मनविता ऐसे कर रही है, मनविता वैसे कर रही है। तो मेरा दोस्त कहता है कि मैंने आज तक सुना है कि 6th में रखेंगे, 5th में भेजने का रूल नहीं है। और मुझे लगता है ये बहुत बेहतर तरीका है जिंदगी को देखने का, कि जहां है वहां रुक जाएगी 1 साल के लिए, उससे ज्यादा क्या होगा? देयर इज नो रिवाइंड इन लाइफ। उसको 5वें में तो भेजेंगे नहीं, 6th में रुक जाएगी तो रुकने दो, क्या हो जाएगा? 365 दिन जिंदगी के देकर अगर आप कोई बहुत अच्छा सबक जिंदगी के बारे में उसे सिखा सकते हैं तो मुझे लगता है वो बहुत वर्थ है। हमें कल हमारा बच्चा करियर बनाए, सबसे आगे निकल जाए, यहां पहुंच जाए, वहां पहुंच जाए, ये कर दे, वो कर दे, लेकिन आपने कभी ये सोचा है कि ये तो आपके सपने हैं? आप अनजाने में अपने सपने अपने बच्चे के दिमाग में, दिल में, जहन में, बुद्धि में और उसकी जिंदगी में डाल रहे हैं। आपने आपने कभी ये सोचा ही नहीं या पूछा ही नहीं कि उसको क्या करना है। आप डॉक्टर हैं तो क्लिनिक है तो आपका बच्चा डॉक्टर होना चाहिए, क्योंकि ये कौन संभालेगा, बेच दीजिए, ऐश कीजिए आप भी और उसे भी करने दीजिए। पूरी जिंदगी उसको यही करना है, 9 से 9, किसी भी जगह जाएगा वो 9 से 9 की जिंदगी जीने वाला है। वो कॉर्पोरेट में जाएगा तो भी, वो डायमंड में जाएगा तो भी, वो टेक्सटाइल में जाएगा तो भी, वो पेंटर बनेगा तो भी, वो क्रिएटिव है तो भी, वो क्रिएटिव नहीं है तो भी, वो बिजनेसमैन है तो भी, वो निष्फल है तो भी, वो सफल है तो भी। तो अब 5 साल के, 6 साल के बच्चे को आप एक्टिविटी में भेजते हैं, आप यहाँ भेजते हैं, आप वहां भेजते हैं, वो टेनिस खेल रहा है, वो टाइक्वांडो कर रहा है, वो ये कर रहा है, वो कर रहा है, उसकी जिंदगी घड़ी की नोक पर चलती है। आपको पता है घड़ी में जो 2 सुई होती है उसको क्या कहते हैं? कांटे। क्यों चुभा रहे हैं उसकी जिंदगी में? क्यों उसको ये लग रहा है कि मेरी जिंदगी मेरी अपनी नहीं है, मुझे किसी किसी ने दी है और मुझे इसका ऋण लौटाना है पूरी जिंदगी? और फिर किसी दिन आपका बच्चा मुड़कर आपसे कहता है कि बस हो गया, अब मैं नहीं करूंगा।